दोस्तों पैरासीटामोल और मॉक्स ये दोनों दवा मुर्गी, कबूतर, जो भी जानवर है सब पे इस्तेमाल होती है। वीडियो पूरा जाके देख लें। कबूतर भी ठीक हो जाएगा। कबूतर को देना है गेहूं के दाने के बराबर पाउडर दोनों। और चैनल को सपोर्ट करें स्टार एनिमल्स एमएस को। तो ये मुर्गियों की दवा करें आप लोग, इंशाल्लाह फ़र्क पड़ेगा। चैनल को देख रहा है जो, चैनल को लाइक मारे। दोस्तों आज मैं, सर्दियों का महीना चल रहा है, मैं भी स्वेटर पहन के बैठा हुआ हूँ। तो आज आपको मैं 2 कैप्सूल दवा बताऊँगा। मुर्गी सुस्त होकर बैठ जाती है, बीट पतली करने लगती है, कलर ख़राब हो जाता है, लाल पीला नीला हरा हो जाता है। तो उनको फिट रखने के लिए पैरासीटामोल एक 600 mg कैप्सूल और एक है मॉक्स 500 mg। तो ये मैं बता रहा हूँ जो दवा आपको मिलाना कैसे, खिलाना कैसे, ये बता रहा हूँ मैं। मुर्गियों के लिए भी है, कबूतर के लिए भी है। तो 100 मुर्गियों पे पैरासीटामोल कैप्सूल 5 डालेंगे खोल के, पाउडर निकलेगा अंदर से। और मॉक्स कैप्सूल 100 मुर्गियों के लिए 10 लेंगे। उसको फीड में मिलाना है आपको, दाने में, और थोड़ा मिला दें उसको पानी में, ड्रिंकर भी दिखा दूँगा दोस्तों। ऐसा ड्रिंकर ले लें, ड्रिंकर में मिला के दें। और रात के टाइम दें तो ज़्यादा फ़ायदा देगा। कोई भी दवा रात में ज़्यादा फ़ायदा देती है, तो आप इनको खिलाएं, देखें आपको इससे फ़ायदा ही मिलेगा। अब कबूतर को देना है तो उसमें से थोड़ा सा पाउडर निकाल लें, एक गेहूं के दाने के बराबर, दोनों की थोड़ा थोड़ा सा, और रात में दे कबूतर को। 4-5 दिन में कबूतर भी ठीक हो जाएगा। तो ये दवा करके देखें, इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। पैरासीटामोल और मॉक्स 2 कैप्सूल मैंने बताया हूँ, आप लोग कैसे मिलाना है, कैसे खिलाना है, ये भी बता दिया मैंने। चैनल को सपोर्ट करें स्टार एनिमल्स एमएस को। दोस्तों बहुत कड़ाके की सर्दी है, ये ज़रूर करें दवा। और मैं जो भी दवा बता रहा हूँ चैनल पे मेरे दोस्त लोगों ने मुझे बताया है, क्योंकि इनके फार्म है पोल्ट्री फार्म, तो वो बताते हैं, मैं आप लोग को चैनल पे बता देता हूँ। तो आप लोग को फ़ायदा मिले तो कमेंट करें, चैनल को सपोर्ट करें। अस्सलाम वालेकुम। चैनल के लिए कुछ बोल दो। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमारा गाँव भाई को सपोर्ट करें। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। थैंक्स फॉर। हेलो।